जहरीली आंख तेरी पतली पतली टांग, बात इतनी मारा तो वजन तेरा 800 ग्राम। अजीब से तेरे नखरे हैं, क्यूट सी तेरी स्माइल, मुंह धोने क्या गल नहीं तना हाथ में रखा मोबाइल। देखिए छोरे तने अपने जाल में फसा ली है, ठीक नहीं होंगे सारे डॉक्टर का दिखा लिए। दे देगा मिठे चुप्पे अपने काम कटवा जा, मीठी मीठी बात करके फोन के बिल तक भरवा जा। 500 रुपया का तो एक टाइम में पिज्जा खा जा। बोलिया प्यार के चक्कर में फंस रहे जाता सब कुछ जा। तेरी मीठी मीठी बात सुनकर तना मॉल में शॉपिंग करा दे, एंटरटेन करने वास्ते तना गाड़ी में भी फिरा दा। फिर तेरा तो के जावा तो दिन रात पीछे खावा, गरीबा के बालक जाट दिया तना कुछ शर्म आवा। इन्हीं के पीछे में क्लबा में जावा, 4 छोरिया में खड़ी हो गई, इन्हीं के आंसी लावा। आधी आधी रात ना तो नेट चलावा, 15-15 छोरे का एक टाइम में फुद्दू बनावा। किसी पे गड्डी किसी पे कपड़े की डिमांड कर दिया, मजबूरी में यहाँ भी तेरे पसंद की सारी चीज ऑर्डर कर दिया। अजीब तरीके तो बाल बावा, कदी स्ट्रेट कदी स्मूथ कदी रिबॉन्डिंग करावा। 5 रुपया की शगल नहीं तेरी कटरीना बनकावा, पैर का इनेक्स या तो फिल्मी डांस दिखावा। मखा कुछ नहीं दे रहा इनका मम्मा तो सुतरी डाल रहा लेकर, बर्गर पिज्जा में कुछ नहीं दे रहा, घर की रोटी खा लेकर। ये भी टाइम काम छोड़ दे, इन शरीफ से बड़का के पीछे ब्याह समेत मोड़ दे। या झूठी स्कीम तेरी थोड़े दिन चलेगी, टांगो जी की जिंदगी तो खुद खुशी करेगी। ये भी तो क्या है, पूरी जिंदगी पड़ी मुश्किल में 11वीं हुई तेरी 12वीं पड़ी, लक्षण नहीं पास होने के बीटा को बढ़ा दो। राम तब ये बुए सी कर ले, क्यों घर ना जाड़ा दो। पढ़ाई पूरी करके घर के सुतरा छोरा टो देंगे, रानी सी छोरी वास्ता राजकुमार खोज देंगे। बेटी ना विदा करके 2 घड़ी रो देंगे, फर्ज पूरे करके अपने पूरे खुश हो जाएंगे। खुशियां नहीं खोए कर दे घर क्या की, पूरी जिंदगी पछताएगी। घर वाला ना छोड़ तो दुनिया पर बेइज्जती कराएगी। फिर स्कूल वाले ने तो कहना था डिसीजन तो तेरे हाथ में है, गलत चल लेगी फंस जाएगी फ्यूचर तेरा राज में। भाई यो अपना भाई बड़ा भाई रवि, सब सारे भाइयों ने नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद भाई, लव यू भाई और उनकी बहन धन्यवाद।